आज मैं कुछ खुराफाती करने वाली थी, रुको रुको बताती हूँ। मेरे खुशी का ठिकाना नहीं था क्योंकि आज मैं चलाने वाली थी ट्रैक्टर। फिर क्या, ट्रैक्टर को सही लोकेशन पे ला दिया गया था ताकि मैं बहुत इजी तरीके से चला सकूँ और मैं सारा स्टेप सीख रही थी। मैं इतनी एक्साइटेड थी कि मुझसे वेट नहीं हो रहा था। मैं कह रही थी भाई मुझे जल्दी जल्दी सिखा और मैं चलाऊँ। मैं इतनी एक्साइटेड इसलिए थी क्योंकि मैं लाइफ में पहली बार ट्रैक्टर चलाने जा रही थी। गाइस सीरियसली बोलूँ तो मुझे साइकिल तक चलानी नहीं आती, बट मैं यहाँ ट्रैक्टर चला रही थी। मुझे सीरियसली लगा ही नहीं कि मैं पहली बार ट्रैक्टर चला रही हूँ। काफी इंजॉय किया, बहुत मजा आया इसे चलाकर। बहुत देर तक चलाया मैंने। जब मैं ट्रैक्टर चला रही थी तो मुझे ऐसा लग रहा था मैं क्या चला रही हूँ, मतलब इतना मजा आ रहा था ना। लाइफ में आप भी एक बार जरूर ट्राई करके देखना, बहुत मजा आता है ट्रैक्टर चलाने में। मेरा व्लॉग कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए बाय बाय।